जय हिंद साथियों 2019 में जो हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की वैकेंसी निकली थी उसका जो रिटर्न एग्जाम है वो जुलाई और अगस्त की 6 जो तारीख थी वहां तक उसका रिटर्न एग्जाम हो चुका है। और अभी जो उसके आंसर की डाली थी उसमें कुछ गलतियां पाई गई थी जिसके कारण डिपार्टमेंट के द्वारा उसको रद्द कर दिया गया है। तो साथियों आप बहुत बेसब्री से जो फ्रेश आंसर की आएगी उसका इंतजार कर रहे होगे। साथियों उसका बहुत जल्दी ही आंसर की डाल दी जाएगी और ऑफिशियल वेबसाइट के द्वारा आप सभी को नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको सभी को बता दिया जाएगा। तो साथियों मैं जो इस वीडियो में बताना चाहता हूं कि आपने जो अगला स्टेप आने वाला है हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के रिगार्डिंग वो टाइपिंग टेस्ट रहेगा। तो साथियों आप अपनी टाइपिंग हर रोज 2 घंटे कंटिन्यू करते रहिए और मैंने इस वीडियो में खुद करके भी दिखाया है। तो साथियों मेरी इस वीडियो को देखिए और आप अपनी जो गलतियां करते हैं उसको किस तरह से बिल्कुल कूल माइंड से ठंडे दिमाग से करते हुए टाइपिंग में कम गलतियां करते हुए अच्छी स्पीड कैसे निकाल सकते हैं, बैठने की स्थिति हाथों किस तरह स्टैंडिंग पोजीशन में करके जो टाइपिंग मैंने की है वो आप देख लीजिए और अपनी जो टाइपिंग की आदत है वो सुधार लीजिए। तो साथियों मेरी इस वीडियो को देख लीजिए। तो साथियों आपने वीडियो मेरी टाइपिंग करते हुए देखी तो आप अपनी आदतों को सुधार लीजिए और गलतियां कम करने की कोशिश कीजिए। जितना ज्यादा हो सके आप बैक स्पेस का यूज मत करिए क्योंकि बैक स्पेस यूज करने से आप गलतियां ज्यादा करोगे। वैसे तो सीएसएफ के अंदर जो टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें बैक स्पेस की जरूर यूज होती है और वो काम भी करती है। सीआरपीएफ के एग्जाम में वो काम नहीं करती है जो और कई ऐसी फोर्सेज हैं जिसमें शायद वो बैक स्पेस यूज नहीं होता। सीआईएसएफ में मैं बार बार कह रहा हूँ बैक स्पेस आप यूज कर सकते हैं। पहले यूज होता था जब मैंने खुद दिया था तब यूज होता था, अब का पता नहीं है साथियों। मेरे हिसाब से तो वो अभी भी बैक स्पेस का यूज होगा। तो साथियों मैं ये नहीं कहता कि आप बैक स्पेस यूज करिए, आप जितना हो सके उसको नजरअंदाज कीजिए। अपनी टाइपिंग स्पीड में गलतियां ना करते हुए बैक स्पेस का यूज ना करके अच्छी एक्यूरेसी के साथ सबसे पहले बैठने की स्थिति आप अपनी सुधार लीजिए, कमर को सीधा और हाथों की पोजीशन थोड़ा उठा करके, क्योंकि उससे क्या है एक आप ऐसे टेबल पे हाथ थोड़ा सटा दोगे तो आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो कम हो जाएगी और एक्यूरेसी भी बिगड़ जाएगी साथियों। इसलिए अपनी सबसे पहले बैठने की स्थिति और हाथों की स्टैंडिंग पोजीशन देख लीजिए तो आप अपनी स्पीड ऑटोमेटिक अच्छी हो जाएगी। और कंटिन्यू 2 घंटे हर रोज प्रैक्टिस करोगे तो आपकी प्रैक्टिस बढ़ती चली जाएगी। मैंने एक वीडियो स्पेशल बनाया हुआ है, वो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया। साथ ही आप अपनी उस डिस्क्रिप्शन के द्वारा
लिंक ओपन करके वो वीडियो देख सकते हैं साथियों। और अगली वीडियो में जैसे मेरे को नोटिफिकेशन मिलेगा मैं वीडियो जरूर डालूंगा। तब तक के लिए साथियों जय हिंद।